कोरोना वायरस महामारी से बचाव के लिए मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान के आह्वान पर शहडोल जिले के ब्योहारी और देवलोन में सुबह 11 बजे 2 मिनट के लिए सायरन बजवाया गया, जिसमें प्रशासनिक लोगों के साथ साथ क्षेत्र के लोगों को कोरोना वायरस से बचाव के लिए शपथ दिलाई गई और लोगों को मास्क पहनवाया गया और मास्क बांटे गए। गौरतलब है कि भाजपा कार्यकर्ताओं के साथ एसडीएम प्रियांशी भंवर, एसडीओपी भविष्य भास्कर, अनिल पटेल, तहसीलदार अमित मिश्रा, थाना प्रभारी विजेंद्र मिश्रा व नगर परिषद खांड के सीएमओ आनंद श्रीवास्तव ने ब्योहारी के वनसुकली चौराहा और देवलोन के हॉस्पिटल चौराहा पर सायरन बजाकर कोरोना के बढ़ते प्रभाव के प्रति जागरूक करते हुए लोगों को मास्क वितरित किया। इस मौके पर देवलोन में जय किसान अग्रवाल, कमलेश गुप्ता, डॉक्टर MP तिवारी, संकर्षण प्रसाद मिश्रा तथा अन्य गणमान्य लोग भी उपस्थित रहे। में बने रहने के लिए ग्रामीण भारत टीवी को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें।